जोगी घाट का ये पूरा गाइस अभी उतर चुका हूँ, देख सकते हो गाइस। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब लोग। और आज दूसरा दिन, मतलब समझ रहे हो आप लोग कि बारिश का भी सीन है और अभी निकल रहे हम लोग महालक्ष्मी की तरफ। तो आप लोगों को थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ, कैसा व्यू है मुंबई के साइड का, महालक्ष्मी साइड का। चलो फिर। तो गाइस फिलहाल तो मैं यहाँ से निकल रहा हूँ आगे की तरफ। एक्चुअली थोड़ा सा कुछ काम आ गया था तो वहाँ पे रुक गया था। और अभी तो फिलहाल देख रहे हो बारिश का भी सीन हो चुका है। एक्चुअली बारिश भी हो रही है, काफ़ी दिन से बारिश भी नहीं हो रहा था, अभी बारिश भी ऐसा होने लगा। अभी थोड़ा थोड़ा बूंदे तो गिर ही रही है, पर देखते हैं लग से कि आई होप सो कि बारिश ना हो तो बेटर रहेगा और सिचुएशन एकदम क्लियर रहेगी। तो हम लोग जाने वाले महालक्ष्मी की साइड में। और मतलब ये समझ रहे हम लोग उधर पे मरीन ड्राइव और महालक्ष्मी से एक व्यू जो कंस्ट्रक्शन साइड चल रहा है, तो व्यू देखने का आप लोगों को अलग ही फील होगा। फिलहाल तो अभी चलते हैं आगे की तरफ। गाइस ऐसा है कि यहाँ से घाटकोपर से हम लोग जो है जल्दी पहुँच सकते हैं, क्योंकि अंधेरी के लिए हम लोग को वेट करना पड़ेगा और काफ़ी चीज़ें जो है मतलब हो जाता है ना कि एक मतलब टाइम का ये प्रॉब्लम हो जाता है। तो घाटकोपर से जल्दी पहुँच पाएंगे तो वहाँ का व्यू भी देखेंगे बाय लोकल और काफ़ी अलग चीज़ें देखने को मिलने वाली है, तो बने रहो। और आज बारिश का भी जो मौसम है पूरा बना हुआ है, ऐसा लग रहा है कि बारिश होगी आज। अभी तो सुबह सुबह का माहौल 9 साढ़े 9 बजे का ऐसा दिखाई दे रहा है, बट देखते हैं क्या है। और आप लोग जो है तो भाई जैसे कि रोज़ की तरह पहुंच चुका है यहाँ पे। ये घाटकोपर का एरिया है, देख रहे हो कितनी भीड़ है यहाँ पे। मतलब लोग रोज़ मतलब सुबह से ही कितनी भीड़ हो जाती है, सो यू कैन इमेजिन इतनी भीड़ है। फिलहाल तो अपन चलते हैं आगे की तरफ और अपने चर्च गेट वाली पकड़नी तो वहाँ से पकड़नी पड़ेगी, चर्च गेट वाली, और वहाँ से महालक्ष्मी पकड़ेंगे। फिलहाल चलते हैं। भीड़ तो है, सैटरडे के दिन भी भीड़ ही रहता है, संडे को तो मोस्टली और ज़्यादा रहता है। चलते फिलहाल। देख सकते हो गाइस कि इतना भीड़ है सुबह के 9:30 बजे। बाप रे बाप, बहुत ज़्यादा। और अभी दादर उतरेंगे, दादर से फिर जो है हम लोग जो है आगे स्विच करेंगे चर्च गेट वाली। देख रहे हो गाँव की ट्रेन, ये गाँव की ट्रेन आ गई। देखो वेरी ह्यूज क्राउड इन दिस एरिया। मुंबई CSTM CSMT ट्रेन है। अभी इससे चलते हैं हम लोग और दादर उतरते हैं, फिर देखते हैं। तो गाइस एक्चुअली जो है ये प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे जाना पड़ेगा मेरे को आगे की तरफ। ये प्लेटफॉर्म नंबर 3 है तो यहाँ पे स्लो आ रही है, तो 2 पे चलते हैं। 2 से फास्ट दादर को उतर जाऊँगा और दादर से जो है स्विच कर लूँगा, तो फास्टली पहुँच सकते हैं। तो यहाँ पे तो ट्रेन आई नहीं, एक ट्रेन आई तो पूरी भर के आई। अभी फ़िलहाल तो है दूसरी, तो अभी हम लोग जो है फास्ट से निकलते, थोड़ी भीड़ शायद कम होगी फास्ट में, क्योंकि स्टॉपेज कम होते हैं और लंबा होता है। जस्ट अभी गई थी तो तुरंत वापस आ चुकी है एक ट्रेन, तो इससे हम लोग निकलते। इसलिए भीड़ तो नहीं रहना चाहिए, भीड़ नहीं रहता है फास्ट में, तो अभी इससे निकलते हैं हम लोग। देख सकते हो इतनी भीड़ तो है नहीं, निकल जाएंगे। दादर से स्विच करना ही पड़ेगा क्योंकि लाइन ही अलग है। गाइस अभी उतर चुका हूँ यहाँ पे दादर पे, अभी स्विच करना। तो गाइस आप लोगों को जैसे चर्च गेट वाली लाइन पकड़नी है तो यहाँ से आप लोग जो है वहाँ से उतर के इस साइड आना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। तो दूसरी लाइन पे आना पड़ेगा, तो सीधे आप लोग पास से आओगे तो सीधे ऊपर चढ़ के स्टेज चढ़ के इस साइड आना पड़ेगा, वेस्टर्न साइड। तो यहाँ से आप लोगों को मिलेंगे चर्च गेट के लिए। चलिए गाइस जो है यहाँ से मेरे को आगे की तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि जो है इस साइड पे नहीं है, ये दूसरी लाइन है। तो यहाँ से मेरे को जो है आगे से चर्च गेट के लिए मिलेगी। फ़िलहाल तो आगे चलते हैं अभी हम लोग। यहाँ से देखो पब्लिक यहाँ से भी चढ़ती है, आगे वाली जगह से भी आप लोग चढ़ सकते हैं। देखते हैं यहाँ पे पूछते किसी से। तो गाइस देखो ये आ गया हम लोग वेस्टर्न लाइन पे, सेंट्रल लाइन था वो, अभी वेस्टर्न लाइन में हम लोग आ चुके हैं। तो यहाँ से तो हम लोग को जो आगे जाना पड़ेगा और फिर मिल जाएगी ट्रेन। फिलहाल तो चलते यहाँ से राइट मार के। भीड़ काफ़ी है ना, ऐसा कौन सा दिन नहीं होता यहाँ पर भीड़ नहीं होती, भीड़ डेली होती है। बट आप लोगों को ये चीज़ दिखाना था मुझे, आप लोग इंटरेक्ट कराना था, चीज़ें दिखाने थे कि मुंबई में किस तरीके का माहौल होता है, किस तरीके की चीज़ें होती है। आई होप तो आप लोगों को अच्छा लगता होगा सब चीज़ें, सब जगह। फिलहाल तो यहाँ पे पहुँच चुका हूँ प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे वेस्टर्न लाइन में।
चर्च गेट के लिए यहाँ से जाएगी, तो अभी बैठ के यहाँ से चर्च गेट वाली को पकड़ के वहाँ महालक्ष्मी में उतर जाएंगे। अब फिलहाल तो अभी चलते हैं यहाँ से। आप लोगों को चीज़ें दिखाने दी गाइस, कैसा लग रहा है आप लोगों को ये लोकल व्यू। तो जैसे कि यहाँ पे मैं पहुँच चुका हूँ, ये है महालक्ष्मी का स्टेशन, और अभी जो है यहाँ से अपन बाहर निकलेंगे हम लोग और देखते हैं वहाँ का व्यू कैसा है। वैसे तो यहाँ कंस्ट्रक्शन वर्क चालू है, काफ़ी कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स है, देखो बन रही हाई फाई बड़ी बड़ी, ये सब चीज़ है गाइस। ये मेन इलाका है, मतलब समझ रहे हो, दादर साइड महालक्ष्मी CST, ये चर्च गेट साइड का इलाका, तो काफ़ी हाउस इलाका, और ये बोल सकते हो कि मतलब वेरी हाई प्रोफाइल एरिया है ये। यहाँ से निकलते ही सीधे हाईवे पे पहुँचेंगे हम लोग, तो दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखो, जैसे कि बोल रहा था मैं, हम लोग सीधे डायरेक्ट हाईवे पे पहुँचते हैं, मतलब मेन हाईवे बोल सकते हो। ये यहाँ से आप लोग को जाने के लिए बसेस वसेस सब मिल जाएगी। फिलहाल यहाँ से नहीं जाएंगे हम लोग, यहीं से नीचे उतरेंगे। यहाँ से आप लोग को टैक्सी वगैरह ही मिलेगा, टैक्सी मोस्टली रिक्शा वगैरह तो ज़्यादा ही कम दिखाई देता है। ये देखो पूरा कंस्ट्रक्शन वर्क यहाँ पे चालू है, ये पूरा रोड इस साइड, और देखो मेन में काफ़ी ब्यूटीफुल बिल्डिंग्स वगैरह दिखाई दे रही है। तो ये मोस्टली आप लोगों को यही सब चीज़ें दिखाई देगी, वेरी बिग बिल्डिंग्स देख सकते हो। तो अगर इधर आए हो आप लोग तो धोबी घाट जरूर एक बार देखो, काफ़ी मतलब हिस्टोरिकल जगह है, काफ़ी मूवीज़ भी बनी है वहाँ पे। अगर टाइम मिला तो देखते हैं हम लोग धोबी घाट थोड़ा सा व्यू। तो देखो ये स्टेशन है, यहाँ से आप एंट्री मार सकते हो अंदर महालक्ष्मी का स्टेशन। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, फ्रंट के साइड में आगे जो है धोबी घाट का व्यू, यहीं से जाना है। तो यहाँ से थोड़ा सा व्यू दिखाता हूँ आप लोगों को, काफ़ी फेमस, काफ़ी पुराना है। देखो 2-3 चीज़ें हैं, महालक्ष्मी टेम्पल है यहाँ पे, और ये सब चीज़ें, तो आप लोग ये सब चीज़ मतलब आगे देख सकते हैं एक बार, अगर आपको विजिट नहीं किए हो। एक तरह से हिडन प्लेस ही है ये है। देखो थोड़ा सा मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को, ये धोबी घाट पूरा यहाँ से दिखाई दे रहा है। देखो व्यू धोबी घाट का ये पूरा व्यू है। अभी बारिश का भी सीन है, बारिश भी हो रहा है। देखो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क भी, काफ़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है। देखो बहुत कंजस्टेड एरिया है, मतलब एक बार मैं विज़िट किया था ऑलरेडी, यहाँ पे काफ़ी कंजस्टेड, लेकिन बहुत ह्यूज है यहाँ। काफ़ी मूवीज़, बड़ी बड़ी मूवीज़ जो है, सुपर हिट मूवीज़ यहाँ पे मतलब बनी हुई है, काफ़ी चीज़ें। अच्छा है, फिलहाल चलते हैं हम लोग। अभी फ़िलहाल वापस निकल रहा हूँ। ये देखो एक्सकेलेटर बिल्डिंग, सच ह्यूज बिल्डिंग यहाँ पे। तो अभी फ़िलहाल तो अभी आगे की तरफ निकल रहा हूँ। ये देखो उधर पे आया था, और लेकिन हम लोग जा नहीं पाए क्योंकि टाइम बहुत कम है। तो आज फ़िलहाल तो अभी अंधेरी पहुँच चुका हूँ और वापस हो गया। ये देखो नीचे ट्रैक्स वगैरह बना रहे हैं, जैसे ट्रैक बनता है। देखो नया पटरी, नया ट्रैक मतलब रेडी हो रहा है। तो फिलहाल गाइस चलते हैं अभी। गाइस फिलहाल तो अभी आगे की तरफ और निकल गया, वहाँ से लेफ़्ट ले लिया, लेफ़्ट लेके बाहर की साइड आ गया। एक अंधेरी का ईस्ट वाला इलाका, ईस्ट का साइड का एरिया, और यहाँ से आप लोग जो है जा सकते हो रेलवे स्टेशन पे। यही है ईस्ट का एरिया। फिलहाल अभी यहाँ से मैं आगे जाऊँगा। ये है पिंपलेश्वर महादेव मंदिर ट्रस्ट, देख सकते हो यहाँ पूजा वगैरह हो रही है। अभी चलते हैं हम लोग आगे की तरफ। तो गाइस आई होप जो है कि आप लोग को अच्छी लगी होगी वीडियो, और ऐसे ही सपोर्ट करते रहो, शेयर करते रहो वीडियोस। आप लोगों तक अच्छी वीडियोस लेके आना है, बट आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। और कैसा लगा आपको कमेंट वगैरह करो। तो गाइस जो देख रहे हो 10 रुपये का 20 रुपये का टिकट, आप लोग पूरा मतलब लोकल से मुंबई घूम सकते हो, ये चीज़ है। तो फिलहाल अभी मैं पहुंच चुका हूँ डेस्टिनेशन पे अपने। सो आई होप गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। तो